व्यूवर्स है जो वीडियो देखते हैं वो तुरंत उसके बस अट्रैक्ट होते हैं कि हाँ ऊपर कुछ लिख रहा है तो क्या लिखा है। ऑलमोस्ट जो भी वीडियो बनाता है उसमें आता ही है माउस क्लिक की वॉइस, मतलब माउस क्लिक का साउंड जो आता है साउंड इफेक्ट वो सबके वीडियो में ऑलमोस्ट होता ही है। क्या टाइप हो रहा है, क्या क्लिक हो रहा है, ये सारे तुरंत अट्रैक्शन उधर जाता है कि हाँ बिंदु मेरे वीडियो में तो होता ही है। कुछ तो मतलब उधर एक्स्ट्रा हो रहा है जिसकी वजह से वीडियो और एनहांस। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं ज्योति और आई एम अप विद अ न्यू वीडियो, ट्यूटोरियल वीडियो। आप आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं साउंड ऐड करना। आपने वीडियोस में कई वीडियोस में देखा होगा, आजकल बहुत ज़्यादा ही चल रहा है ट्रेंड में कि साउंड आते हैं, जैसे कुछ टाइप कर रहे होते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल स्क्रीन पे दिखा देती हूँ। तो हम टाइप कर रहे होते हैं तो आवाज़ आता है। कोई इन्फ्लुएंसर कोई वीडियो बना रहा होता है या फिर मैं ही आपको वीडियो शो करती, लास्ट वीडियो आपने शो किया है जो मैंने वीडियो दिखाया लास्ट वीडियो, तो उस वीडियो में पॉपअप की साउंड आता है या फिर कुछ हम टाइप वीडियो में लिखता हुआ दिखाना चाहते हैं तो टाइप होता है तो उसके साथ कीबोर्ड की आवाज़ भी आती है। तो ये सारे साउंड आप कैसे इसमें ऐड कर सकते हैं मैं आपको आज वो बताने वाली हूँ। उसके साथ साथ हम उसको कैसे ऐड करेंगे वीडियो में वो मैं बताने वाली हूँ। और आप अगर किसी वेबसाइट या ऐप से डाउनलोड करते हो वो साउंड आपका मतलब वो कहाँ आपके फ़ोन में आता है, मतलब ये छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। स्टार्ट करते पहले मैं आपको साउंड बाजू में शो कर देती हूँ कि एक्चुअल में ये वीडियो में क्या क्या होने वाला है। पहले तो अलग अलग साउंड्स हम देखने वाले हैं, उसके बाद कैसे उसे डाउनलोड करें फ्री में, उसके लिए कोई चार्जेस सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं लेना पड़े। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है कि उसको वीडियो में कैसे ऐड करना है। ये सारी चीज़ें हम वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो हम चलते हैं वीडियो के अंदर। स्क्रीन चल रहा होगा जिसमें आपको सारी चीज़ें मैं छोटी छोटी चीज़ें दिखाऊंगी, कहाँ कैसे डाउनलोड करना है, क्या करना है, ये सारी चीज़ें आपको साइड में दिख जाएगी। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बेसिकली देखेंगे कि हमें साउंड लेना कहाँ से है। तो हम वहाँ पे जाएंगे, एक ऐप नहीं कह सकते, एक पिक्साबे करके वेबसाइट है। तो गूगल में जाएंगे, आपको शो हो रहा होगा स्क्रीन पे पिक्साबे करके टाइप करेंगे, वहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखेगा। फिर इस पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले जाना है साउंड इफ़ेक्ट। यहाँ अलग अलग चीज़ें साउंड इफ़ेक्ट बैकग्राउंड वगैरह सब लिखा हुआ आपको दिख जाएगा, स्क्रीन पर ऑलरेडी शो हो रहा है। तो हमें उसमें जाना होगा साउंड इफ़ेक्ट में। साउंड इफ़ेक्ट जाने के बाद आपको देखिएगा कि बहुत सारे ही ऑप्शन होंगे, बहुत से, जैसे कि नीचे आपको शो होगा 4000 से भी ज़्यादा अलग अलग साउंड है। जैसे नोटिफिकेशन आ रहा है उसका साउंड है, पॉपअप हो रहा है उसका साउंड है, कीबोर्ड हो रहा है, कीबोर्ड टाइपिंग हो रही है उसका साउंड, अलग अलग बहुत ज़्यादा साउंड है। और स्पेशली जो फेवरेट अभी सबका ही मतलब ऑलमोस्ट जो भी वीडियो बनाता है उसमें आता ही है माउस क्लिक की वॉइस, मतलब माउस क्लिक का साउंड जो आता है साउंड इफेक्ट वो सबके वीडियो में ऑलमोस्ट होता ही है। इवन दो मेरे वीडियो में तो होता ही है। सो वो आप कैसे करेंगे, नीचे जाएंगे, बहुत सारे साउंड मैंने, आप एक एक ट्राई भी कर सकते हैं सुन सुन के। एक एक में क्लिक कीजिए, सुनिए, जो आपको इंटरेस्टेड है वो यहाँ पे डाउनलोड का साइन है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा मैं कैसे डाउनलोड कर रही हूँ। तो और अगर मैं जैसे कि यहाँ अभी आपको 4 साउंड के नाम दे देती हूँ, जैसे कि कीबोर्ड टाइपिंग हो गया, पॉप हो गया, फिर नोटिफिकेशन हो गया और माउस क्लिक का। तो ये चारों नाम है साउंड इफेक्ट के। तो ये चारों आप क्या करेंगे, या तो ऊपर सर्च करेंगे जैसे मैं कर रही हूँ यहाँ पे, आप सर्च कीजिए, वहाँ सर्च करेंगे तो भी आपको डायरेक्टली मिल जाएगा, डायरेक्टली मिलेगा। बस बाजू में एरो है डाउनलोड का, वहाँ आपको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड कर लिया, प्लस अगर आपने ऐप पर्टिकुलर कोई और साउंड आपको पसंद आ रहा है जो मैंने नहीं बोला उसके अलावा भी, तो आप वहाँ से वो डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे इनको ये चारों साउंड को डाउनलोड किया, बाकी सारे इफेक्ट भी आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। अब पॉइंट क्या है, हम नेक्स्ट स्टेप जो है उस पर चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप रहेगा आपका क्या, आपने डाउनलोड तो कर लिया, अब आपको ये नहीं पता कि डाउनलोड होके गया कहाँ है। अब ऑलमोस्ट जिसको पता है कि वीडियो हम एडिट करते हैं तो म्यूज़िक कहाँ से लेते हैं और ऐड कैसे करते हैं, ये सब चीज़ें मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में सिखाया हुआ है, हाउ टू एडिट वीडियो इन VN ऐप। तो वो वीडियो मैं लिंक में डाल दूँगी, आप चेक कर लेना। अगर आपको एडिट करना वीडियो नहीं आता तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, और नहीं है तो भी मैं इस वीडियो में कंटिन्यू बता ही रही हूँ। तो अभी इस वीडियो में मैं ये दिखा रही हूँ पहले कि वीडियो जो हम लोग एडिट करते हैं, सपोज़ कि मैं VN ऐप में एडिट करती हूँ। तो मैंने VN ऐप ओपन किया, उसमें आपको दिख रहा होगा म्यूज़िक का। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल के लिए यहाँ से एक वीडियो लिया था, ये ऑलरेडी एडिट किया था तो इसमें मैंने साउंड डाला हुआ है। तो आपके लिए मैं वापस साउंड डिलीट करके दूसरा ऐड करती हूँ। सबसे पहले हम, ये म्यूज़िक का लोगो है, वहाँ गए। म्यूज़िक के लोगो में जाने के बाद आपको दिखेगा ये बहुत सारे अलग अलग साउंड इफेक्ट। तो अभी फ़िलहाल इसकी हमें काम की ज़रूरत नहीं है, हमने जो डाउनलोड किया वो हम ढूंढ रहे हैं। तो इसमें से हम जाएंगे माई म्यूज़िक में। माई म्यूज़िक में जाने के बाद आपको मिलेगा
माई लाइब्रेरी और माई म्यूज़िक, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो उसमें से हम क्या चूज़ करेंगे, माई लाइब्रेरी। तो माई लाइब्रेरी में जाएंगे, उसमें माई लाइब्रेरी में आपको अलग अलग साउंड मिलेगा जो जो आपने आज तक डाउनलोड किया है। जैसे कि मैंने यहाँ पे अलग अलग म्यूज़िक सॉन्ग वगैरह डाउनलोड किए, वो आपको दिख रहा होगा। तो मैं जैसे स्क्रीन पे शो करी, स्क्रॉल करते जा रही हूँ, यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे आ रहा है नोटिफिकेशन जो मैंने डाउनलोड किया था, पॉपअप वाला, माउस क्लिक वाला, ये सारी चीज़ें डाउनलोड होकर यहाँ आ जाती है। तो आपको ये चीज़ तो क्लियर हो गया कि हमने जो पिक्साबे से डाउनलोड किया वो म्यूज़िक आया कहाँ से। और अब पॉइंट है कि अपने वीडियो में ऐड कैसे करें। तो हम VN ऐप में गए, VN ऐप में जाने के बाद जो भी वीडियो एडिट वगैरह करना है वो ऐड करेंगे वीडियो। फिर म्यूज़िक में जाएंगे, म्यूज़िक में से आप माई म्यूज़िक में जाओगे, माई म्यूज़िक से माई लाइब्रेरी में जाओगे। माई लाइब्रेरी में से ये बाजू में आपको साउंड दिख रहा है यूज़, तो आप वो यूज़ पे क्लिक करोगे तो वो साउंड इसमें ऐड हो जाएगा। अब इसको डीपली जानने के लिए आपको जो मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वीडियो का, अब वहाँ जाके ट्यूटोरियल देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि म्यूज़िक या साउंड कैसे उसमें अटैच करते हैं हमारे वीडियो में। सो आपने आज देख लिया कि आप कहाँ से ये फ्री का साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, प्लस आप डाउनलोड करते हो तो म्यूज़िक एक्चुअल में जाती कहाँ है, और थर्ड थिंग कि आप वीडियो में कैसे ऐड कर रहे हैं। तो ये बेसिक चीज़ें मैंने आपको बता दी। ये आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है कि साउंड इफेक्ट हम कुछ लिख रहे हैं, टाइप करें हमारे वीडियो में तो साउंड आता है। उससे क्या होता है, जो वीडियो हमारे व्यूवर्स है जो वीडियो देखते हैं वो तुरंत उसके ऊपर अट्रैक्ट होते हैं कि हाँ ऊपर कुछ लिख रहा है तो क्या लिखा है, क्या टाइप हो रहा है, क्या क्लिक हो रहा है, ये सारे तुरंत अट्रैक्शन उधर जाता है कि हाँ कुछ तो मतलब उधर एक्स्ट्रा हो रहा है जिसकी वजह से वीडियो और एनहांस हो सकती है। सो दैट्स इट फॉर द वीडियो। आपके लिए आज के लिए ट्यूटोरियल इतना सही था और ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, एक छोटी मोटी वीडियो थी जस्ट कि आपको पता चले कि साउंड इफेक्ट ये फ्री का आप कहाँ से ले सकते हैं और कैसे ऐड कर सकते हैं। सो दैट्स इट फॉर द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और आपको VN ऐप में एडिट करना नहीं आता तो उसके लिए भी वीडियो है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। और आपको थंबनेल क्रिएट करना नहीं आता या फिर आप और एडवांस सीखना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैंने वीडियो बनाई है, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो दैट्स इट फॉर द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।